नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का अल्फा मॉनिटर यूट्यूब चैनल में। आज हम बात करेंगे हड्डियों से चटकने की आवाज हो सकता है किसी गंभीर बीमारी का इशारा। जाने इसकी वजह और बचाव। हड्डियों से चटकने की आवाज आना क्या वाकई गंभीर बीमारी का लक्षण हो सकता है? ये एक तरह का गठिया रोग है जिसमें हड्डियों के सिरों पर लचीली ऊतकों की संख्या कम हो जाती है। घुटनों के जोड़ों पर मौजूद कार्टिलेज धीरे धीरे खत्म हो जाता है। जैसे ही क्षतिग्रस्त घुटने का जोड़ गति करता है, इससे टूटने या चकने जैसी आवाजें आती हैं, जिसे घुटने की चरचराहट कहते हैं। ये आवाजें घुटने में अक्सर होती हैं और आमतौर पर दर्द नहीं देती। इसे क्रिपिटिस भी कहते हैं। क्यों होता है ऐसा और इसे कैसे दूर करें, जानिए। हाँ, नंबर 1, एयर बल्ब्स। कई बार जोड़ों के बीच में एयर बल्ब्स जमा हो जाती हैं, जिससे आवाज होती है और उन्हें चलने फिरने में कोई समस्या नहीं है, तो डरने की कोई बात नहीं। हड्डियों के कट कट की आवाज आने का मतलब है कि उसकी हड्डियों में हवा ज्यादा है। से ही हड्डियों के जोड़ों में एयर बबल्स बनते हैं और टूटते हैं। नंबर 2, कैल्शियम। इससे छुटकारा पाने के लिए और कैल्शियम की पूर्ति के लिए हल्दी वाले दूध का सेवन करें। इसके अलावा दिन में एक बार गुड़ और भुने हुए चने जरूर खाएं। इससे हड्डियों की कमजोरी दूर हो जाएगी। नंबर 3, ड्राई फ्रूट्स खाएं। बादाम में पोटेशियम होता है, जो मूत्र के जरिए कैल्शियम की कमी को रोकने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। अखरोट में ओमेगा 3 फैटी एसिड पाया जाता है, जो हड्डी को डैमेज होने की जगह इन्हें बनाने की प्रक्रिया को बढ़ाता है। नंबर 4, नियमित एक्सरसाइज करें। चलने फिरने में खिंचाव, दौड़ने में दिक्कत या मसल्स पेन है तो भी कभी कभार हड्डियां चटक से आवाज करती हैं। ऐसे में लो इंटेंसिटी एक्सरसाइज करें। अगर कोई परेशानी है तो डॉक्टर की सलाह से ही व्यायाम करें। नंबर 5, पर्याप्त नींद। अपने शरीर को भरपूर आराम दें। अगर हो सके तो कम से कम 8 घंटे की नींद जरूर लें, वरना अगले दिन भी आपको दिक्कतें महसूस होंगी और आपको बार बार उबासी आएगी, इसलिए शरीर को इतना थकाना भी ठीक नहीं। नंबर 6, डाइट हो सही। कार्टिलेज कोलेजन से बने होते हैं। इसके प्रोटीन को बनाने के लिए आपके शरीर को विटामिन सी की आवश्यकता होती है। घुटनों के लिए विटामिन सी का इस्तेमाल अच्छा है, इसलिए ब्रोकली, पालक, संतरा, नींबू, ओमेगा 3 एसिड को डाइट में जरूर शामिल करें। वहीं इसके अलावा सीड्स और ड्राई फ्रूट्स शामिल करना न भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत धन्यवाद। अगर आपको ये जानकारी पसंद आए है तो आप इसे लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल अल्फा मॉनिटर को सब्सक्राइब जरूर करें।